मेरा तीसरा सरप्राइज है। आयशा ने ना मेरे लिए ना हेलीकॉप्टर बुक कर रही थी, जो तुम्हारे जहन में भी नहीं आएगा। तुम आज तक कभी वहाँ पे गए भी नहीं हो। तुम्हारे लिए न्यू फ्लैट लिए मैंने। तुम्हारा सरप्राइज एनिवर्सरी गिफ्ट। ओह मजा आ रही है, मजा आ रही है। हेलो गाइस, मैं हूँ अब्रेश, मैं हूँ दिशा और हम हैं फोकस। तो गाइस आज हम लोग एक एक्साइटिंग ब्लॉग के साथ। तो गाइस एकदम ग्रूम हो गया हूँ मैं, और बहुत ज्यादा मजा आ रही है। एनिवर्सरी लुक ब्रो। हाँ, तो अभी थोड़ा सेट होने टाइम लगेगा। हाँ, और सरप्राइजेस पे सरप्राइजेस मिलते जा रहे गाइस। मैं एक्सपेक्ट भी नहीं किया था इतने सारे। वो कुछ ना कुछ करते रहेगी। कल 2 मिले थे, आज वो बोल रही है कि आज भी सरप्राइज है कुछ। तो बोली कि चलने का इन लोग को भी नहीं बताई है। तो मुझे को पता है, किसी को भी नहीं पता आज का क्या थोड़ी देर को। अच्छा हाँ, वो भी तो बहुत ही एक वो दिल में वो हो रहा है कि क्या हो सकता है। लेकिन मैंने जो आयशा के लिए सरप्राइज सोचा हूँ वो एक नॉर्मल है, इतना कुछ है नहीं। अब पता नहीं उसको अच्छा लगेगा कि नहीं। अच्छा ही है। हाँ वो तो है, लेकिन मैं कुछ और भी एक चीज़ सोचा, लेकिन वो जल्दी आप लोगों को पता चल जाएगा। और बस आज देखते हैं आज का सरप्राइज क्या है। अब बस आयशा उतर रही है तो अभी बस निकलेंगे। वीडियो कॉल करके दिखा देना। सब दिखाऊंगा देखते हैं, चलो बस आती है तो हम लोग निकलेंगे, है ना। आशिफ भाई देखो कार लेके नीचे ही खड़े हुए हाय कर रहे हैं। बस दिशान आ रहा है। आई लव यू टू आ रहा है। मम्मी भी आ गए। मम्मी आप मेरे को क्या गिफ्ट दे रहे हो? मेरे को तो पता है कि आप आयशा को क्या गिफ्ट दे रहे हैं। मम्मी मेरे को भी कुछ गिफ्ट दे दो। है कुछ देते बताते नहीं। अच्छा सरप्राइज दे रहे हैं आप गाइस। एनिवर्सरी मेरी और आयशा की दोनों की है, लेकिन सरप्राइज मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरे को ज्यादा मिल रहे हैं। आयशा के लिए भी बहुत बड़ा सरप्राइज है। मम्मी को मैंने किसी को भी बताया नहीं हूँ, सिर्फ जिशान को पता है, अक्षत को पता है, बस अक्षत को भी नहीं पता सही से। ठीक है, तो मतलब मजा आएगी। देखते हैं कि उसको कैसा लगता है। उस चीज़ का थोड़ा वेट कर लो गाइस, कि वो सरप्राइज एक उसको उसका शायद दिल खुश करता है। वो चीज़ का तो मेरे को अंदाज़ा नहीं है, लेकिन बहुत मजा आएगी। गाइस मैं ऊपर आ गया हूँ और मैं रेडी हो गया हूँ जाने के लिए। तो मेरी बीवी भी रेडी हो गई है। बेबा यही पहनूं? सैंडो पहनो ना। सैंडो क्यों? पहनो तो शर्ट। मैं सैंडो ही तो पहना हुआ था। तो वही पहनो। ऐसा कौन सा सरप्राइज है जो तुम मेरे को सैंडो पहनवा रहे हो? पहनो। ठीक है। तो गाइज आयशा ने वापस से मेरे को सैंडो ही पहनवा दी है। बोली कि सैंडो ही पहनो। अच्छा ज्यादा अच्छा लग रहा हो क्या सैंडो में? बहुत अच्छे लग रहे हो माशाल्लाह। तुम्हारी बॉडी अच्छी लग रही है। बाइसेप, एक ट्राइसेप, ये चलो फिर निकलेंगे। तो गाइज मैं आके बेडरूम देखा, बेडरूम में न्यू चादर बिछी हुई है गाइज। ये देखो, मैं आपको बोला था कि मैं दिखाऊंगा आप लोगों को। ये देखो, और यहाँ पे आयशा ने लगाई है आयशा लव अब्रेश। तो गाइज ये दी थी आयशा ने मेरे को अच्छे से अभी भी याद है, जब मेरी फर्स्ट बर्थडे थी आयशा और मेरी साथ में मेरी बर्थडे थी मतलब। लेकिन आयशा ने गिफ्ट्स दी थी, उसमें ये एक भी गिफ्ट था आयशा लव अब्रेश। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। लेकिन हम लोग जा रहे हैं कहीं और, लेकिन इतनी चद्दर वद्दर क्यों बिछा दी नवी लेकिन हाँ एनिवर्सरी है ना गाइस, पूरा एकदम सेट रहना चाहिए हर चीज़। हम लोग निकल रहे हैं अब मेरे सरप्राइज के लिए। बेबा क्या है मेरे को बता दो, थोड़ा वो हो जाए। अक्षत को भी नहीं पता है, यहाँ पे किसी को भी बताया नहीं तुमने। किसी को भी नहीं, सिर्फ मेरे अंदर ही राज है। ओ माय गॉड, मेरे साथ ही चले जाएगा वो। कुछ भी बोल दो। उधर पे सरप्राइज है, एक और सरप्राइज। मेरा तीसरा सरप्राइज है। बीवी हो तो ऐसी, हाँ मेरी बीवी अरे ले बीवी नहीं तेरी बीवी। यार मम्मी आप फिल्म बना देते हैं। मैं कुछ वजह से बोलता हूँ गाइस, ये मेरी बीवी जो बोलता हूँ ना गाइस, वो एक वजह है। वो आप लोगों को एनिवर्सरी वाले दिन बोलूंगा। क्यों? है क्या कुछ वजह? रीजन है। मधुबाला क्या है मधुबाला भी? बीवी ऐसे करके बुलाता था। नहीं, वो गाइस आप लोगों को एनिवर्सरी वाले दिन कुछ मैंने उसके लिए सरप्राइज रखा हूँ, उस टाइम पे बताऊंगा। चलो निकले। चलो तो गाइस यहाँ मेरी बीवी मेरा शूज साफ कर रही है। ओ माय गॉड बेबा, इतना प्यार, ओ माय गॉड। ओह अच्छा क्या बात है गाइस। देखे, ये वन ऑफ द रीजन, लेकिन ये वन ऑफ द रीजन में ये नहीं है, लेकिन वो बहुत बड़ा सरप्राइज आयशा के लिए, वो बताऊंगा आप लोगों को। हम लोग बस निकल ही रहे हैं एनिवर्सरी के सरप्राइज के लिए। यहाँ हम लोग ने कार को एकदम चकाचक करवा दिए है। गाइस एकदम साफ सुथरी हो गई है गाड़ी, एकदम मस्त वाली। ओहो हो क्या दिख रही है कार, एकदम सर्विस करवाया हम लोग ने, ताकि हम लोग को थोड़ा वो एक अच्छा नया वाला फील आए और मजा आ रही है गाड़ी चलाने, और ज्यादा मजा आएगी आज तो।
यहाँ पे आयशा अभी बात ही कर रही है सरप्राइज के लिए, चैट पे ही लगी हुई है। तो ये मेरे को बता रही नहीं है, मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि ऐसे क्या चीज़ है। बोल रही कि तुम कभी ऐसी चीज़ नहीं देखे रहोगे, नहीं किए रहोगे। तो बस मेरे को तो बहुत अच्छा लग रहा है। बैठिए जनाब आली। चलो अल्लाह इतना साफ दिख रहा है ना, पूरे एनिवर्सरी के लिए सर्विसिंग करवाया बेबा। मैं आप लोगों से एक चीज बताना चाहूंगा कि मैं आप लोगों को बोला था कि आयशा ने मेरे लिए एक सरप्राइज प्लान करी थी, उसको मैंने कैंसिल कर दिया था क्योंकि अक्षत ने मेरे को बोला था आयशा की ब्राउजिंग हिस्ट्री मत चेक करना, और मेरा ना गलती से ना क्लिक कर दिया ना, तो वहां पे मेरे को दिखा कि आयशा ने ना मेरे लिए ना हेलीकॉप्टर बुक कर रही थी, और वो हेलीकॉप्टर था 35,000 रुपए का, वो भी 1 घंटे के लिए सिर्फ। तो मैं आयशा को बोला 35,000 रुपया 1 घंटे के लिए? तो वो बोली हाँ। तो बेबा क्यों इतना 35,000 रुपया? उसके बाद तुमने बताया फिर वो ले रहा कितना था 1 घंटे का हेलीकॉप्टर? नहीं, वो 35,000 ना वो साइट पे लिखा हुआ था, और जब मैंने उसको कॉल करके बात करी ना तो वो 45-50 जा रहा था। हाँ। तो अगर वो 35 ही होता ना तो मैं वो बुक कर लेती। तुमको वैसे तो पता भी नहीं था, लेकिन अगर तुम मना भी करते ना तो भी मैं बुक कर ही लेती थी। लेकिन वो इतना बोला ना कि फिर मैंने बोली जान दे, बहुत ज्यादा हो गया, मेरा बजट बाहर निकल गया। तो आयशा ने मेरे लिए हेलीकॉप्टर बुक करी थी गाइस। वो इतना एफर्ट्स लगाती है हर चीज के लिए, वो देख के ना और ज्यादा मेरा दिल खुश हो जाता है कि हेलीकॉप्टर मैं सोचा भी नहीं था। लेकिन फिर बाद में मैंने पैसा देखा ना, मैं बोला कि नहीं, जरूरी है पैसा बचाना, उड़ाना नहीं। तो आयशा बोली तुम्हारे लिए ये पैसा वैसा क्या, पैसा सब कुर्बान है। वो क्या वही डायलॉग गाइस बीवी वाले। तो बहुत ज्यादा मेरे को एक बहुत अच्छा लगा कि उसके एफर्ट सुन के ही मेरे को अच्छा लगा। तो वो करती तो मैं तो पता नहीं क्या होता था, लेकिन अच्छा है कि ना करी, क्योंकि मैं गुस्सा भी हो जाता था। लेकिन मैं करूंगी, वाह जबरदस्ती करूंगी। थोड़ा टाइम लगेगा, पैसा फिर से जमा करूंगी और फिर से करूंगी। मेरे को चाहिए ही नहीं, पता भी नहीं चलेगा, मेरे को चाहिए भी अभी नहीं। मैं वो हो गई, चौकन्ना हो गई। वाह तुमको अभी पता, मैं बताऊंगी नहीं, मैं सब ब्राउजिंग हिस्ट्री भी डिलीट कर दूंगी। मुझे डिलीट करने तो आता है नहीं, डिलीट करना भूल गई थी मैं। नहीं चलो ठीक है, देखते हैं जब होएगा ना तब मैं वहीं से रिटर्न लेके आ जाऊंगा। भले से तुम एडवांस दो, कुछ भी दो, निकल जाऊंगा। हाँ। दूंगी मैं, पूरा पैसा दूंगी, तुम फिर पैसा वेस्ट भी नहीं होने देंगे। बोले कि अभी दे दी तो चल फिर। ठीक है गाइस, अभी आज का सरप्राइज देखते हैं, आज का सरप्राइज है क्या। मेरे को तो मजा आने वाली है गाइस। हम लोग बस निकल गए हैं और मैं पेट्रोल भराने रुक गया था। अभी तक आयशा ने मेरे को बताई नहीं है कि जा रहे कहाँ हैं। बेबा तुम बता दो कहाँ जा रहे, क्योंकि गाड़ी कैसे चलाऊंगा फिर। मैं बताऊंगी। मैं कट ऑफ हाँ मैप में मैं बताऊंगी ना, यहाँ लो, वहाँ लो, राइट लेफ्ट। अरे ये क्या बात हुई। चलो गाइस मैं थोड़ी देर में आप लोगों को बताता हूँ कहाँ जा रहा हूँ, क्योंकि मेरे को तो पता है रास्ता कहाँ से कहाँ जाते हैं, तो पता चल जाएगा। तो गाइस मैं रास्ते भर मैं सिर्फ यही आयशा से पूछ रहा हूँ कि क्या सरप्राइज है, क्या सरप्राइज है। बेबो बता ही दो यार। ऐसा है कुछ जो तुम्हारे जहन में भी नहीं आएगा। तुम आज तक कभी वहाँ पे गए भी नहीं हो, अभी तक तुम वहाँ पे गए नहीं हो, और तुमने सोचे भी नहीं रहेगे कि तुमको वहाँ जाना है, या कोई तुम जो भी है XYZ। और जब तुम देखोगे तो तुमको बिलीव नहीं होगा कि मेरी वाइफ मुझे यहाँ पे लेके, मतलब एक वाइफ यहाँ पे लेके आ सकती है अपने हस्बैंड को, ऐसा वाला। अच्छा ठीक है चलो। मुझे ये तो पता चल गया है कि हम लोग जा रहे हैं बैंड्रा, क्योंकि हम लोग बैंड्रा वाले ब्रिज पे चढ़ गए हैं आयशा के बताने के हिसाब से। अब कहाँ जा रहे हैं ये बैंड्रा में ये नहीं पता है, बस अभी रास्ता बताएगी अभी आयशा। हाँ बेबा वेट नहीं हो रहा मेरे को तो देखने का कि क्या है, और ऐसी कौन सी चीज़ है जहाँ मैं गया नहीं हूँ। नहीं गए हो तुमने सोचे भी नहीं हो। वही देखने का वो चीज। तो गाइस हम लोग बैंड्रा पहुंच गए हैं, बैंड्रा के वो एस ब्रिज पे है हम लोग एकदम। मैं सोच रही हूँ आपको बता दूं सरप्राइज क्या है। क्या है? हम जा रहे हैं, बताओ। बैंड स्टैंड। वाह ये सरप्राइज थोड़ी ना है, यही सरप्राइज है। वहाँ पे हम नदी किनारे बैठेंगे, समुद्र के पास चाय पिएंगे, छोटी सी प्यारी सी डेट है। हाँ वो भी मजा आएगी, लेकिन चाय पीते नहीं है। चाय पीते नहीं है, कौन खा लेगी। अच्छा ठीक है। और ट्रैफिक तो मिलना जरूरी ही है यहाँ पे। कहाँ से लूँ बेबा? ओके ट्रैफिक वाली जगह से ही जाने गए। हम लोग पहुँचने ही वाले हैं। कितना टाइम? 5 मिनट। हम लोग अगर ट्रैफिक, मेरे को ना ऐसा घबराहट जैसी हो रही गाइस, कहाँ जा रहे हैं हम लोग, क्या हो रहा है। बोली ना तुमको शॉपिंग कराऊंगी अभी लिंकिंग रोड से। हाँ बस वेट नहीं हो रहा है कि क्या सरप्राइज है। यो हम लोग पहुंच गए हैं और यहाँ आयशा बात कर रही है। यहाँ पे पता नहीं कहाँ आए हुए हैं, बस गाड़ी पार्क करने की जगह नहीं। आयशा बुला रही है किसी को पार्क करने के लिए।
तो यहाँ पे वेले पार्किंग भी है, कोई आ रहा है गाड़ी पार्क करने के लिए। अरे क्या बात है, क्या पता कहाँ है गाइस। तो मेरे को तो धक धक हो रहा है एकदम। आयशा भी उतर के गई है अभी कुछ जूस वूस लेने के लिए, तो वो आएगी तो फिर जब तक ये देखता हूँ। मैं पूछूंगा नहीं कि कहाँ से ये है क्या नहीं है, बस पार्क करवा देता हूँ। आ गया ये अंकल के पीछे है, ये रहा। हाँ तो गाइस हम लोग ये तो तुम्हारा surprise। वाह, ये तो हम लोग वहाँ पे अपन जब रिलेशनशिप में थे तब यहाँ पे खाने आए थे ना। तो rewind वाह। कर रहे हैं हम। अच्छा, रिलेशनशिप को थोड़ी ना एनिवर्सरी रिवाइंड करने की। क्या चाहिए तुमको? मैंने शेक मारे थे शेक बस? बस। चलो, ये था सरप्राइज सच्ची। वाओ, अच्छा लगा। झूठ बोलना पड़ेगा। वो पुरानी चीजें तो थोड़ा अच्छा। हम यही बैठे थे यार। हम अब मान ही यहाँ बैठे थे, यहाँ पे बैठे हुए थे हम लोग। यहाँ आयशा का शेक आ गया है, तुमको एक शेक लेकर आने का था। ओह माय गॉड। ठीक है, ये तुम्हारे लिए आए हो तुम, फिर मेरे लिए कैसा है? मैं मेरे लिए तुम्हारे लिए एक ही बात करूँ। अच्छा ठीक है, चले। मेरे को पता है कि ये सरप्राइज नहीं है, मेरे को पता है ये सरप्राइज नहीं। तुम इतना बोल के यहाँ पे तो नहीं लेके आ सकते। चलो पैसा मारो। अच्छा, तो गाइस मैंने बोला था ना ये सरप्राइज नहीं, अब ये मेरे को कहीं लेके जा रही है। कार के पास जो पार्क पे। अच्छा तो ठीक है, चलो चलते फिर। कार में बैठेंगे, हाँ सीधा घर जाएंगे, ठीक है। चलो, अरे कहीं तो जा रहे हम लोग। कार के पास जाने कार इधर नहीं, कार पीछे खड़ी है बेबा। हाँ, दूसरा रास्ता ही है। ऊपर सेकंड फ्लोर जाने के लिए रास्ता कहाँ है? ओ माय गॉड, कोई सेकंड फ्लोर? ठीक है चलो, चढ़ के जाना पड़ेगा। हाँ ना। ओह तुम्हारे लिए न्यू फ्लैट ली मैंने। वेरी गुड। इतना पैसा है अपने पास, मेरे को नहीं पता था। अपने पास बहुत पैसा है। अरे अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, मैं चलो आ गई हूँ, मैं फ्लोर चढ़ रही हूँ। आप बोल दो ना तो मैं आपको बोल दूँ। ओके। Hi, Hello, welcome, hello. Mr. Bliss. Happy anniversary. Please have a seat. थैंक यू। भाई ये आपका सरप्राइज है। हाँ अभी भाई सरप्राइज है मेरा। कैसी भाई आपका सरप्राइज? तो तुम्हारा होने वाला है स्पा, बॉडी स्पा। गॉड, वो एनवायरनमेंट ही कितना अलग अच्छा लग रहा है लगा? एकदम। कुछ बज रहा है पीछे, मजा तुम्हारा आएगा। सरप्राइज एनिवर्सरी गिफ्ट। ओह, कुछ अलग है गाइस। ये मैंने कभी ना सोचा था, ना कभी मैंने एक्सपेक्ट किया था, ना मेरे जहन में कभी आया था। मैं इस बारे में कभी गया भी नहीं हूँ कभी, लेकिन ये गिफ्ट भी मेरे को बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच। ये फुल भाई से एकदम मैं 3 दिन से तो relax। परेशान कर रही हूँ। कल भी, परसों भी ना, आज भी। फुल रिलैक्स वाला फील। मतलब ये एनिवर्सरी मेरी एकदम रिलैक्सफुल Relax रहेगी। तुम रहेगी। वो बाल वाल का भी करवाए, सब करा एकदम आराम से। और अभी कैसे लगा तुमको? वाह, अच्छा लगा? अरे यार अभी जहाँ जाने का वो बताओ। अंदर जाना है। चलो गाइस, यहाँ पे फॉर्म वॉर्म भी कुछ फिलअप करना पड़ रहा है। क्या बेबा, क्या है क्या इतना फॉर्म वॉर्म भी फिलअप करने का? ये आपके ट्रीटमेंट के लिए अच्छा है। ओके ठीक है, फॉर्म फिलअप करके गाइस देखते हैं अंदर है क्या। स्लीपर्स भी मिले हैं यहाँ। आयशा को पिंक वाले, मेरे को ये ब्लू वाले। ओह माय गॉड। तो गाइस ये अंदर, ओह ये कहाँ गए हम? साइलेंट जोन। ओह वाओ, क्या मस्त बेबा। हाँ अच्छा लगा? मस्त। तो गाइस यहाँ पे वीडियो बनाना अलाउड नहीं है शायद, तो लेकिन मैं फिर भी दिखा देता हूँ गाइस। ये है मसाज के बेड्स, स्पेशली रखे हैं। अच्छा तो ये दूसरा बेड है, और यहाँ पे स्पा रूम है। वाह, हाँ स्टीम रूम है, स्टीम रूम सॉरी, वही स्टीम स्पा एक ही वाला। तो यहाँ पे बॉडी मसाज भी होगी, फुल एकदम रिलैक्स। जिम भी मैं करके आया हूँ। अच्छा है कि यहाँ पे तुम लेके आ गए, बॉडी को थोड़ा रिलैक्स मिलेगा। है मेरी बीवी की हैप्पी एनिवर्सरी। अच्छा इसीलिए तुम मेरे को बोले थे सैंडो पहन के आ। ओ गाइस, ये गाइस मजा आएगी। कोई सा भी चलेगा। ये कपल स्पा है, यहाँ पे सब सामान वामान सब रखे हुए हैं, ये देखो। और वहाँ पे भी कुछ कुछ है, मस्त मजा आएगी। तो ये सब देख के ना मेरे को गाइस फाइनल डेस्टिनेशन की याद आ गई। उसमें वो सुई लगाते और सीधा गिर जाता है ना वो हीट में। ओह माय गॉड, लेकिन साउंड भी क्या मस्त बज रहा है यहाँ पे। अरे है, तो जल्दी जल्दी अभी मैं चेंज कर लेता हूँ और रेडी हो जाता हूँ अपने मसाज के लिए। तो गाइस बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, और थैंक यू सो मच बेबा। एकदम रिलैक्स लग रहा है बॉडी को।
और ये मेरे को पता नहीं था ऐसा भी सरप्राइज हो सकता था। और मैं कभी आया नहीं, कभी सोचा नहीं। और पूरा अभी मसाज होगी, वही जिम के बाद वाली पूरी थकान ना सब उतर जाएगी। यस। तो गाइस बॉडी मसाज हो गई है, पूरा एकदम रिलैक्स फील हो रहा है, एकदम मेरे को अच्छा लगा, मज़ा आई। बस थोड़ा अजीब लग रहा था, नहीं तो हम लोग अपने जिम में करवाते हैं, यहाँ पे एकदम ऐसे इन्वायरमेंट में करवा रहे तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रही है। और अभी हम लोग जा रहे हैं स्टीम रूम में गाइस, यो फुल एकदम चोगा वोगा दिए गाइस। तो गाइस मेरे को पता नहीं था यहाँ पे लाइट भी है। पहले वो मसाज हुई, फिर स्पा हुआ, उसके बाद फिर शावर लिया, मस्त अभी रिलैक्स फील हो रहा है। अभी घर जाने कंटाल आ रहा है, एकदम रिलैक्स हो गया गाइस। तो अभी बस हम लोग यहाँ से निकलेंगे घर पे जाके सबको बताता हूँ कि कैसा लगा, मज़ा आ गई मेरे को तो ये वाला सरप्राइज़ देख के। तो गाइस हम लोग निकल रहे हैं घर के लिए। और तुमको ये सब आइडिया आते कहाँ से बेबा? अरे मेरी फ्रेंड थी, हाँ। उसने मेरे को रिकमेंड किया। वाह, लेके जाना वहाँ पे कपल वाले पे। अच्छा। ठीक है। नहीं एकदम सुकून, ऐसा मेरे को तो ऐसा लग रहा है कि वो जिम वाली मसाज यहाँ पे हो गई, एकदम सुकून में। मैं कुछ यूनिक देना था, मैंने सब दे दिए अभी और क्या ही। हाँ, हर बार ब्रेसलेट, चेन, अंगूठी, हाँ, वॉच, सब तो है ही। सब हो गया। चलो अभी घर चलो। तो गाइस हम लोग जा रहे हैं सीलिंग पर, और सीलिंग का भी एक बार आयशा को राउंड घुमा दो। आयशा के साथ मैं गया नहीं अभी तक सीलिंग पे, अंधेरे में इतनी मजा नहीं आ रही है, लेकिन ठीक है। हाँ बेबा एक्साइटेड? यस। चलो बेबा, व्यू मत इधर देखो, मजा आ रही है? मजा आ रही है। तुम मेरे को ये सरप्राइज दे रहे हो? सरप्राइज ये नहीं है, सरप्राइज दूंगा बाद में। अच्छा लग रहा है? क्या दिख रहा है? हाँ ओह माय गॉड। चलो अच्छा है, बैठ जाओ। क्या व्यू दिख रहा था बाहर से, शिट। मस्त ना? तो गाइस ये रहा सीलिंग और ये रहे हम, मजा आ गई मेरे को तो। अच्छा लगा तुमको? बहुत अच्छा लगा। चलो सनरूफ का कुछ तो काम आया। हम लोग अंडरग्राउंड रूट पे आ गए हैं, जहाँ पे सीधा नरीमन पॉइंट निकलता है। ये In 3 kilometers, take the exit toward Marine Lines flyover. वाह, मैं भी फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ इधर। तो सीलिंग से उतर गया था मैं, लेकिन ये रास्ते से कभी नहीं आया। ओ माँ, मजा आ जाएगी गाइस, हम लोगों को तो बहुत मजा आ गया। हाँ नेटवर्क नहीं आएगा। हम लोग सीधा नरीमन पॉइंट निकले हैं। वो मजा ही ना, ऐसा लगा कहीं दूसरी जगह पे आ गए हैं, बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। ओए होए होए, मैं खुद पहली बार। हाँ बहुत अच्छा लगा। आए हाय आए हाय। तो गाइस हम लोग बस घर पहुंचने ही वाले हैं, बस ज्यादा नहीं, आधा घंटा और गाड़ी चलाने का है। और मेरे को इतनी नींद आ रही, इतनी थकान हो गई है, हम लोग इतना भटक गए ना गाइस आज सीलिंग की चक्कर में। बेबा देखो सलीम का कॉल आ रहा है। इतना ज़्यादा हम लोग थक गए, इतना ज़्यादा थक गए। तो गाइस बस आयशा बोली कि अभी एक और सरप्राइज है तुम्हारे लिए घर पे। वो गाइस देखो अभी क्या रहेगा, मैं आप लोगों को कल बताता हूँ, मेरे को तो पता है नहीं। अभी 12 बजने वाले हैं, 11:32 हो रहे गाइस, यहाँ देखो 11:32 हो रहे, और 12 बजने ही वाले, आधा घंटे में मैं घर पहुँच जाऊँगा। सरप्राइज देखने का कि अब क्या सरप्राइज बाकी है। जो बेबा कितने सरप्राइज, बस हो गया आज, यही एनिवर्सरी में सब सरप्राइज दे दोगे? हाँ अलग अलग इंशाल्लाह। वो तो मैं रेडी रहता हूँ हर साल इंशाल्लाह, लेकिन मैं क्या सरप्राइज दे रहा हूँ आयशा को वो अभी तक नहीं पता, वो आप लोगों को जल्दी पता चल जाएगा। इस ब्लॉग इसी के साथ यहीं एंड करते हैं। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट नहीं करते हैं हम, इसीलिए लोग हमें कहते हैं फोकस। गाइस ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करना मत भूलना, हिट द बेल आइकन।